वाह, आसमान में तो सैंटा क्लॉस उड़ रहा है। सैंटा क्लॉज को देखकर टूनी चिड़िया बहुत ही खुश हो गई। वाह वाह, अरे आसमान में तो सैंटा क्लॉज आया। अरे वाह, सैंटा क्लॉज आया। फिर सैंटा क्लॉज उड़कर टूनी के घोंसले के पास आया। हा हा हा, जिंगल बेल जिंगल ऑल द डे। मैरी क्रिसमस टूनी, मैं तुम्हारे लिए बहुत सारा गिफ्ट लाया हूँ, ये लो। फिर सैंटा क्लॉज ने टूनी चिड़िया को बहुत सारा गिफ्ट दिया, जिसे पाकर टूनी चिड़िया बहुत ही खुश हो गई।